फ्रेंड्स, मैं राज शर्मा स्किल्स ऑटोमोबाइल की तरफ से आप सबका स्वागत करता हूं। आई होप आप सब लोग खुश और मंगल होंगे। सो आज हम जिस कार पर काम करेंगे वो i10 है, लेकिन बेसिकली ये जो केस है ये सभी गाड़ी पर एप्लीकेबल होता है। मोस्ट ऑफ द टाइम अगर आपने गौर किया हो कि हम लोग जब कार एसी ऑन करते हैं अपनी कार का, तो एक करके एक आवाज़ आती है। ऐसा एक जो कार के वेंट जो होते हैं, जो जहाँ से हवा आती है, हमें ऐसा फील होता है कि वहाँ से गैस निकल रही है, गैस निकलने की आवाज़ आती है और वो थोड़ी देर में बंद हो जाती है। बट कुछ गाड़ियों में है कि वो हर थोड़ी देर के अंदर आती रहती है। सो एक्चुअली वो प्रॉब्लम क्या है? क्या वो कहीं से गैस लीकेज है? सो एग्जैक्टली उस केस में क्या होता है कि मैं आपको बताता हूँ। ये जो कार है जिस पर हम काम कर रहे हैं उसका भी सेम इशू है। एंड मैं ये केस शुरू करूँ उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपके पास ईयरफोन हो, ब्लूटूथ हेडफोन कुछ भी हो, तो उसे यूज़ कीजिए। तो क्या है कि जो मैं आपको जो नॉइस गैस की जो नॉइस सुनाई देती है, सो आपको समझ में आएगी एग्जैक्टली। अदरवाइज़ पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आपको सुनाई ना दे, बिकॉज वो बहुत माइनर होती है। एंड आई डोंट नो कि मेरे मोबाइल का जो माइक्रोफोन है वो कितना उसको कैच कर पाएगा। सो यूज़ योर ईयरफोन। तो हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देखिए एक्चुअली जो प्रॉब्लम हम लोग फेस करते हैं, मैं इसे ऑन करता हूँ तो एक नॉइज़ होती है जो मोस्टली हम लोगों को सुनाई देती है। अगर आप हेडफोन यूज़ करेंगे तो आपको एग्जैक्टली वो जो आवाज़ है वो समझ में आएगी। वो करके एक साउंड आता है जब भी आप एसी ऑन करते हैं। तो ये जो एसी की वेंट है, यहाँ से आपको फील होता है कि यहाँ से कुछ करके एक आवाज़ आती है। जैसे हम एसी शुरू करते हैं तो वो आवाज़ थोड़ी देर के लिए आती है और कभी कभी हर थोड़ी देर में आती है। सो एग्जैक्टली उसका इशू क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। अभी क्या है कि वो जो आवाज़ आती है, उस आवाज़ के आने के पीछे का जो रीज़न है वो है अपना जो गैस, एसी की जो गैस होती है वो अगर कम होती है तो वो इशू आता है। तो अभी हमने इसमें क्या किया, हमने इसका जो गैस है वो थोड़ा टॉप अप कर दिया। इसका हमने जो गैस है वो टॉप अप किया है। तो अभी मैं आपको इसे ऑन करके वापस दिखाता हूँ। अभी मैं इसी को ऑफ करता हूँ एक बार। अभी आप ध्यान से सुनिए। अगर आप हेडफोन यूज़ कर रहे हैं तो दैट वुड बी मच बेटर। मैं इसे ऑन करता हूँ। अभी वो जो नॉइस है करके वो नॉइस अभी नहीं आ रहा है। सो जब भी अगर आपके कार के इस इवेंट में से अगर वो आपको एक नॉइस सुनाई दे करके, गैस निकलने की, गैस का एक साउंड सुनाई दे, तो समझ जाना कि आपकी कार के अंदर जो एसी का गैस है वो कम है। बहुत सिंपल सोल्यूशन है, एसी का गैस टॉपअप कीजिए एंड योर प्रॉब्लम विल बी सॉल्व।
सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। सिर्फ गैस टॉपअप करने से वो जो आवाज़ आ रही थी, गैस की जो आवाज़ आ रही थी करके, अभी वो आवाज़ नहीं आ रही है। सो कभी भी अगर आपकी कार में वो इशू आए तो समझ जाना कि एसी का गैस कम है। बहुत सिंपल सा सोल्यूशन है, किसी भी एसी गैस वाले के पास चले जाएं और उसको बोलिए कि मेरा जो एसी का गैस है वो टॉपअप कर दीजिए, एंड योर प्रॉब्लम विल बी सॉल्व। ये बहुत कॉमन इशू है, ये सिर्फ Hyundai i10 नहीं, कोई भी गाड़ी होगी उन सभी गाड़ियों में सेम इशू आता है। जैसे एसी का गैस कम हो जाएगा तो रिसर्कुलेशन के लिए जैसे हम एसी ऑन करते हैं तो गैस रिसर्कुलेट होती है और वो आवाज़ आती है। दैट्स इट गाइस, एंड आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, एंड अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। एंड अगर आपको लगे कि ये वीडियो शेयर करने लायक है, ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको लगे कि आपके फ्रेंड फैमिली तक पहुंचानी चाहिए, तो प्लीज़ share this video. They can also save lots of money. Thank you guys. Jai Hind.